अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू आवर चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक नुस्खा लाई हूँ जो अब सीज़न है सर्दियों का, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है तो जोड़ों के दर्द के लिए आपके लिए बहुत ही अच्छी लाई हूँ मैं नुस्खा। ये आपको देखिए ये है खशाश का पाउडर, मैंने बना के रख लिया है। और ये है धनिया पाउडर, और ये है सौंफ का पाउडर, और ये बादाम का पाउडर है, और ये है शक्कर, ये है इलायची पाउडर। तो ये आपने इन सब चीज़ों को, इनका वज़न बराबर कर लेना। सबसे पहले आप इनको बेशक आप 5 दिन के लिए करें। 1 चम्मच आपने डेली लेनी है, सुबह निहार मुँह, तो पानी के साथ या दूध के साथ, वो आपने अपनी चॉइस है। और उसके बाद आधे घंटे के बाद आपने नाश्ता करना है। तो इंशाअल्लाह ताला ये आपको बहुत ही फ़ायदा देगा। और ये सीज़न सर्दियों का है तो एहतियात करनी चाहिए। अल्लाह ताला सबको हिफ्ज़ व अमान में रखे। अच्छा जी, तो हम इसको मिक्स करते हैं। सबसे पहले ये है खसखस का पाउडर, इसको बराबर बराबर वज़न में लें। और ये है धनिया पाउडर, आप बराबर इसको डालें। और इसी तरह ये है बादाम का पाउडर, ये। और शक्कर अपनी मर्ज़ी से आपने जितनी चाहे आपको पसंद हो, मीठा ज़्यादा नहीं तो बस जायके के लिए डालें। और ये धनिया पाउडर है, इसको भी ये बराबर। और ये है इलायची का पाउडर। तो आप इनको मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आपने इसको रख लेना है अच्छी तरह। इसकी जो जिस जार में रखेंगे इसको अच्छी तरह ढाँप के रखना है। और सुबह आपने निहार मुँह इसका 1 चम्मच पानी या दूध के साथ लेना है। और फिर इंशाअल्लाह आधे घंटे के बाद नाश्ता करना है। अच्छा, हाँ जी, ये आपका तैयार हो गया नुस्खा। और उम्मीद करती हूँ आपको ये बहुत पसंद आया होगा। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। इंशाअल्लाह हम आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें लाएंगे इंशाअल्लाह।